पानी वाला पंप है लगा हुआ है, इसके बैरिंग का मसला है। अभी चलाता हूँ मैं, आपको आवाज़ आएगी। चला ज़रा चला। बंद कर। अभी हम इसको खोलेंगे, उसका जो भी मसला है बैरिंग चेंज करेंगे आपके सामने। इसकी सील ख़राब थी, सील की वजह से वो पानी लीक होता रहा है, सारा बैरंगों की तरफ जाता रहा है, जिसकी वजह से बैरंगों में मसला बना है। ये दोनों बैरिंग है, इसको हम निकाल के अभी चेंज करेंगे, दूसरे बैरिंग लगाएंगे, तो ये मसला जो चल रही थी, मोटर आवाज़ कर रही थी, ये मसला सारा हल हो जाएगा। अभी इसको मैं हाथ से घुमा रहा हूँ लेकिन ये नहीं घूम रहा, जाम है। और ये कुछ बेहतर है, लेकिन दोनों को चेंज करेंगे, एक को चेंज नहीं, दोनों को चेंज करेंगे। ये देखो, ये तो बिल्कुल जाम है, इसी वजह से मोटर आवाज़ कर रही थी। हमारे पास बैरंगों के निकालने का कोई प्रॉपर टूल नहीं है, लेकिन ये हथौड़ी की मदद से हम इसको निकालेंगे और फिट भी इसी की मदद से करेंगे। दूसरा बैर हाथ ना लगा। ओए काम हो गया। हाँ काम हो गया ना। दोनों बैरिंग फिट हो गए, ये देखें कितने अच्छे फिट हुए हैं, कैसे घूम रहे हैं। बैरिंग तो फिट हो गया, अभी मोटर को दोबारा से पैक करेंगे हम। नहीं चाचू, मैं दे थोड़ा कम किया था 75। जी जी इसलिए दुकान कितने दुकान अपनी दुकान है पटवार। बैरिंग फिट हो गए हैं, मोटर भी फिट हो गई है। अभी ये 2 बोल्ट लगाने के बाद मोटर को चला के देखेंगे कि जो पहले आवाज़ आ रही थी अभी इसकी आवाज़ ख़त्म हुई है या नहीं। हो गया वहाँ? अभी सिर्फ पानी की आवाज़ है, मोटर की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। वो बंद कर दे। वो बंद कर दे कि टब पिया है।